जी की करते हो? हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। ये है हमारा डे 2। दोस्तों, सुबह उठने के बाद पहले हम जा रहे हैं शिव खोरी भोलेनाथ के दर्शन करने। जाने का रास्ता इतना प्यारा है कि मज़ा ही आ रहा है। और ये आप सामने देख रहे हो माता वैष्णो देवी जाने का नया रास्ता। क्या व्यू है दोस्तों। ये व्यू मैं पिक्चरों में, मूवियों में देखा करता था, और आप भी देखिए मेरे साथ व्यू और इन्जॉय कीजिए इस प्यारे से व्यू। क्या बात है दोस्तों, सामने देखो बर्फ़ के पहाड़। शायद कैमरा जस्टिस नहीं कर रहा होगा, लेकिन मेरी आंखों से मुझे साफ दिख रहे हैं बर्फ़ के पहाड़। क्या व्यू है यार। ऑफ-रोड आ गई, ऑफ-रोड।
गाइस अल्टीमेट नज़ारा दिखाने वाला हूँ, दिल थाम के बैठ जाना। वो देख उठेगा दोस्तों ये है सिद्ध बाबा वाटरफॉल, जिसकी हाइट है 100 फीट। गाइस कहते हैं यहाँ सच्चे मन से अपनी विश मांगने से सबकी विश पूरी होती हैं। दोस्तों साथ ही इस वाटरफॉल पर बना है शंकर भगवान का बहुत ही प्यारा मंदिर। लो जी, इस ट्रिप पर कुकिंग की कमी थी और वो भी पूरी हो गई। हमारा अंशुल बनाने लगा मैगी। पानी डालो जल्दी, हलवाई है ना सारे, जिसे खाकर और टेस्ट करके बताते हैं कैसे बनी है। दोबारा ना वीरे, फिर जो आवांगे उधर ही आवांगे हम तेरे को। यम्मी। be
सामने पहाड़ दिख रहे हैं शिव खोरी के, जहाँ से ट्रैकिंग शुरू है। गाइस मिलते हैं अब नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें मोटो ब्लॉग को छोड़कर अब हम करेंगे ट्रैकिंग, जहाँ आपको कराएंगे शिव भोले के दर्शन।